सब्सक्राइब करें हमारे चैनल और साथ ही बजाएं घंटी का बटन ताकि आप सभी को मिल सके हर खबर सबसे पहले। छाती और गले में जमा कफ निकालकर काली और सूखी खांसी को भी दूर कर देगी यह चीज। नमस्कार, मैं हूं अंकित बेस्ट और आप देख रहे हैं नौरा न्यूज। बदलते मौसम में अक्सर हम बीमार पड़ जाते हैं। हमें खांसी, जुकाम या छाती में बलगम जैसी जमने की समस्या हो जाती है। यदि किसी व्यक्ति को यह समस्या हो जाए और उसका पीछा ना छोड़े तो ऐसे में हमारा इम्यूनिटी सिस्टम कमजोर होना सबसे बड़ी वजह है। जब हमारे इम्यूनिटी सिस्टम कमजोर हो जाता है तो जुकाम, खांसी, सर्दी, गले की खराश, मांसपेशियों में दर्द जैसी समस्याएं होती हैं। ऐसी समस्याओं को दूर करने के लिए अक्सर हम दवाई लेते हैं जो कि हमारे शरीर के लिए काफ़ी ज़्यादा हानिकारक है। यदि आप इन समस्याओं से राहत पाना चाहते हैं तो उसके लिए आपको बार बार एंटीबायोटिक दवा खाने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि यह दवाई आपके भीतर अंगों को नुकसान पहुंचाते हैं। इसलिए आयुर्वेदिक घरेलू उपचार ऐसे में कारगर होते हैं जो संक्रमण से बचाते हैं और शरीर के किसी भी अंग को नुकसान नहीं पहुंचाते। आज के इस वीडियो में हम आपको एक काढ़ा बताने वाले हैं। इस काढ़े से इन तमाम समस्याओं से छुटकारा पा सकते हैं। यह काढ़ा आपके इम्यूनिटी सिस्टम को मजबूत करता है और होने वाले संक्रमण से बचाता है। इसे तैयार करने के लिए आपको अदरक, शहद, तुलसी के पत्ते जैसी चीज़ों की ज़रूरत होगी। काढ़ा बनाने का तरीका। पहला तरीका, आप काली मिर्च, तुलसी के पत्ते और अदरक को एक साथ पीस लें और उन्हें पानी में उबाल लें। आप चाहें तो इसमें शहद भी मिला सकते हैं। यह काढ़ा सर्दी, खांसी के लिए अद्भुत है। दूसरा तरीका, आधा चम्मच दालचीनी पाउडर एक कप पानी में उबाल लें और एक चम्मच शहद मिलाकर सेवन करें। तीसरा तरीका, एक कप पानी में गिलाएं का लगभग आधा चम्मच पीस लें और उबाल लें। यह काटा पाचन को ठीक करता है और रोग प्रतिरोधक क्षमता को भी बढ़ाता है। इतना ही नहीं, यह फ्लू के लक्षण को भी कम करता है। नमक का पानी और बेकिंग सोडा भी सर्दी, खांसी और बलगम को निकालने में सहायक है। यदि आप तीनों में से 2-3 बार नमक के पानी के गलारे या बेकिंग सोडा मिलाकर गलारे करते हैं, इससे छाती में जमा बलगम, खांसी जैसी समस्याएं भी दूर हो जाती हैं। कैसी लगी आपको यह जानकारी, हमें कमेंट करके जरूर बताएं। और यदि आपको हमारी यह वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, कमेंट, शेयर करना ना भूलें और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। बहुत बहुत धन्यवाद।